कभी कभी लगता है सपने बहुत बड़े हैं, पर हर बड़ी जर्नी की स्टार्टिंग एक छोटे से स्टेप से होती है। जैसे मैंने अपने क्राफ्टिंग की जर्नी स्टार्ट की थी एक छोटी सी रेजिन पीस से। आज हर पीस एक नई कहानी सी लगती है। तो अगर आप भी किसी जर्नी की स्टार्टिंग से डर रहे हो, तो बस एक छोटा सा कदम उठाइए, बिकॉज बिग जर्नीज बिगिन विद स्मॉल स्टेप्स। थैंक यू।